जल्दी जल्दी घर पर लूट दो भाई यार, चलो जल्दी जल्दी। मार दिया। तो भाई बिना उसके चला गया। बंदा आ गया तेरे पास में। नंबर 4। बैंक मारने न दिया न तो। Don't give up. Your teammates can still recall you. बिल्कुल के पास कौन है? नंबर 3 नंबर 2 है भाई। रिकॉल दे दे भाई, ये कर लिया भाई। जल्दी रिकॉल दे तो भाई, ये नया अपडेट है इस गेम में। ये बेवफा हम तुम्हारे सनम, मारेंगे। आजा तू भी मेरे पास, जिंदगी आ जाने से तू ना घबराना मेरे यार। तो भाई हम दोबारा इसके साथ आ सकते हैं। देखा ये क्या बोलती पब्लिक? यस, फटाफट देखो भाई। I'm recalling a teammate. Thanks. आ गए भाई हम लॉबी में दोबारा से। हमारे पालू भाई ने कॉल कर दिया। जिंदगी के किनारे में आ गए हम तुम। ओ भाई ये बंदा कब से बैठा था भाई। हमें मिल रही है RPG। I got supplies. और क्या है ये मामला क्या है ये? और ओहो इसे भी रिवॉल्व दो भाई, इसे भी रिवॉल्व दो। आए क्या बोलती पब्लिक? यार ये रिवॉल्व देने नहीं आते।
तू भी रिकॉल ले ले भाई ले। I'm recalling a teammate. Thanks. जिंदगी के किनारे में भाई इसमें तो उठा ली गन वगैरह बहुत पड़ी है। I got supplies. I got supplies. तेरे जिंदगी में तू आना नहीं। आजा भाई जल्दी बैठ। आ गया ये। हम चलते हैं मेंशन में यार पब्लिक है यार मेंशन में गया। ये भाई हमको छोड़ के अकेला आ गया भाई तू। अब भूल गया ये अपना को। भाई को लैपटॉप मिल गया मेरे। भाई लैपटॉप का सही से उपयोग करना यार। Okay. हाँ जहाँ पूरी स्क्वाड हो तभी उपयोग करना, ये नहीं एक दो बंदे के ऊपर उपयोग करना। आशिकी के बहाने आ जाए तू भी आ जाना। ये भाई ये वाले मसाले मुझे चाहिए। भाई ये किन्ने मारा ये। Enemies ahead. Let's go. Watch out. चलो भाई जल्दी चलो अगले ड्रॉप पे चल रहे हैं कहीं। स्टोर में चलना है, स्टोर में मुझे कुछ लेना, मेरे पास कुछ नहीं है।
या आप I need ये consumables. करो, मैं भी आ रहा हूँ, स्टोर चलेंगे। स्टोर चल रहा हूँ भाई, मैं 1 मिनट के लिए, कुछ नहीं मेरे पास एमो वगैरह। Watch out! Let's go! Watch out! क्या बोलते हो तुम, जिंदगी बुला बैठे हो तुम, हम तुम्हारे लिए बने हैं सनम, हम तुम्हारे लिए बने, तुम्हारे लिए बने हैं। क्या बोलती है पब्लिक? तेरी जिंदगी में वो नसीबों में था। कौन है भाई? घर फाड़ लिया है के? भाई लैपटॉप होना तो ले भाई, ले आना इसमें से। लैपटॉप से बंदे की पुंगी बजाएंगे भाई, क्या बोलती पब्लिक? ये भाई हमें बार बार कॉइन्स मिल रहे हैं और हम बार बार एमो ले रहे हैं, क्योंकि हमारे पास है डेंजर चीज। आठ एमो Let's go! आजा भाई, जल्दी आजा। मैं इसके अंदर जरा डीजल डाल लूँ। डीजल डाल लेते हैं भाई हम इसके अंदर। अब चलते हैं नंबर 2 के पास। भाई नंबर 2 तो भाई पूरा नागमोड़ी लेने के चक्कर में है। भाई ये दूसरा ड्रॉप आ गया। बंदा लॉक है, जल्दी मार दे भाई, बंदा लॉक है, जल्दी मार दे। खड़ा Watch out! जल्दी आ जा।
गेट खोल जल्दी गेट खोल। जल्दी अंदर आ पहले। Thank you. फिनिश कर डाला भाई उस बंदे को। तुम्हारा उस बंदे को टैंक से उतार दिया मैंने। यार 4 वाला लॉन्चर है तेरे भाई को। भाई बंदा लेटा है मेरे सामने। भाई पूरी टीम में फिनिश हो गई है तो। ये बोल रही थी पब्लिक। I got supplies. I need consumables. टैंक लेके आता भाई हमारे सामने। I got supplies. Help! टेंशन नहीं लेने का भाई। क्या गुंडा बनेगा रे तू। I got supplies. I got supplies. भाई तेरी पेटी कहाँ है। हेलो फिल्म है मेरा पास लो हाँ और मेरा पास लो बता Get तो in the यार। वो car. टेंक और मेरा पास में है। ओ देखो I got supplies. यार कुछ भी नहीं मिल गया यहाँ पे तो। कोई
नहीं नहीं ओए घर में ओए गाड़ी नहीं गाड़ी नहीं नहीं ओए इस वाले में भैया ओए अरे एक था दो और दे अंदर बंदा आ, रुक जा मैं देखता हूँ। अच्छा अच्छा खेलो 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 कोई नहीं टेंशन मत ले। चेंज मतलब टेंशन मत ले यार, बंदा आएगा तो साला सामने ही। हाँ मुझको आप ठीक है नहीं करता मैं दूसरे फॉर्म में बढ़िया मजा आ रहा भाई। या रोज देखते हैं आई आते हैं कहीं मारो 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 मारूंगा यार, बस सबर रख तू, ऐसा नहीं मरेगा ना कहीं। हाँ बस तो नहीं थे क्या बोलती पब्लिक। और टैंक को मारने के लिए यार टैंक जैसा दिमाग चाहिए ना भाई। हाँ उससे खेलो भैया देखो जा रहा टैंक। ओए देखो और टैंक जो है देखो ना इस टाइम जो डैमेज पड़ा। अच्छा लग रहा तो फंस गया मैं। आ रहा हूँ नीचे में भैया एनिमी ओए नीचे में जीत तो गया यार मैं। तेरा खाली सबर। हाँ बस ये है, मेरे ऊपर ना आ जा बस। उसने छोड़ दिया हेलीकॉप्टर अब। अंदर आ गया यार मैं, आप सही है ना। हाँ घर में सब करो भैया ना ना यार पीछे आएगा ना बंदा, उस बंदे को मारना है मुझे पहले। वो बंदा आएगा। भैया आएगा ये देखो देखो भैया मारो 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 साला ये बताओ आएगा जरूर ऊपर से। अरे हाँ हाँ मुझे पता थी यार वो जरूर आता। भैया भागो भागो अभी टाइम है। तीन तो ये तो
लैपटॉप नहीं मिला यार, लैपटॉप होता ना मेरे पास बंदे की टट्टी हुआ। जो बंदा कहता कहाँ से मार रहा। लैपटॉप है, खेल गया भैया। हाँ नंबर 1 पर था लैपटॉप, उस पे ही लैपटॉप तो यार। दूर आने का। अभी 2 तो बंदे रह गए हेलो हैं। किन करो। हाँ 2 बंदे रह गए हैं। हाँ, वो बंदे यार थोड़े हिसाब से मारने ओके। पड़ेंगे। चढ़ जा जल्दी से सिर से। उसको नहीं उठ उठ नहीं। लोग दस पानी वो। बाप से जाना पड़ा। वो देखो भैया। दिख गया दिख गया। ये देखो। हाँ। और एक जोन। एक बंदा रह गया मेरा भैया। भाई। अच्छा। वो मेरे पास ना ग्रीन सूट था इसलिए उसने पहचाना नहीं मुझे। मेरा है भैया। हाँ हेलो। हाँ बताओ। मेरा तो सार्किल है मेरा तो। अच्छा मेरा तो सार्किल है। से ini udah tuna ya semuanya. मेरा भाई। Thank you, मेरा भाई का thank you. चिकन डिनर इसे कहते हैं। Victory belongs to our number one. Good guy. Yeah. Yeah, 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 yeah. Winner, chicken dinner, बोलो भैया। यूट्यूबर। भैया भैया। हाँ भाई। हेलो। हाँ हाँ बताओ। और खेलना ना। हाँ खेल चल और एक बार खेलो। बैक करो। अभी आते हैं भाई, थोड़ा मजा ले दे रहे हम भाई, थोड़ा मजा ले दे रहे हम। और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना यार। बैंड फैंटास्टिक वीडियो।